ये हमारा बैटरी का कनेक्टर बिल्कुल ख़त्म हो चुका है, ये हमने आज चेंज करना है। तो ये कैसे चेंज होगा वो हम आपको इस वीडियो में दिखाते हैं। इसके लिए हम सबसे पहले इसका अपना बोर्ड बाहर निकाल लेंगे ताकि हमारे काम करने में आसानी हो। ये आ गया हमारा बोर्ड बाहर। उसके बाद इस पे करेंगे प्लग पेस्ट ऐड। ये हो गया हमारा पॉइंट बिल्कुल क्लीन। अब पुराने पॉइंट हमने बिल्कुल ताज़ा कर लेने हैं। उसके लिए भी हमें चाहिए पेस्ट। शोल्डिंग पेस्ट लगा ली हमने। कागज की मदद से हम पॉइंट अपने बिल्कुल ये हो गया हमारे बिल्कुल ताज़ा पॉइंट। इसको हम क्लीन कर लेते हैं एक दफ़ा। ये हो गया क्लीन, हमारा बिल्कुल पॉइंट क्लीन हो गया। और ये हमारा कनेक्टर है जो हमने इसमें न्यू लगाना। तो एक पीस हम इसका ले लेते हैं। हाँ जनाब।